हेलो गाइस। आज फिर से एक नया वीडियो के साथ मेरे पास ये एक Realme 5i का मॉडल है। इसका जो प्रॉब्लम है, इसका जो स्पीकर है ये वर्क नहीं कर रहा है। मैं आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ। देखिए गाइस, इसका स्पीकर लगा हुआ है फिर भी काम नहीं कर रहा है। तो वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखते रहिए, इसका जो प्रॉब्लम है कैसे सॉल्व होता है। तो सबसे पहले हम लोग को वीडियो को ध्यान से देखिए और ध्यान से समझिए। सबसे पहले हमारा इधर से इधर तक का लाइन को चेक करना है। ये लाइन सही है, ये लाइन भी सही है। उसके बाद गाइस, ये वाला जो फ्लेक्स है इसको चेक करना है। ये फ्लेक्स भी सही है। मैं थोड़ा वीडियो को जूम कर लेता हूँ। अभी ये वाला दो कैपेसिटर है, ये वाला दो कैपेसिटर इधर से ये चार्जिंग, ये रहा हमारा ऑडियो आईसी। इधर से इधर तक गया, इधर तक इधर से गया। तो अभी इधर से इधर का लाइन चेक करना है। देखिए गाइस, इधर से इधर भी लाइन ठीक है, कोई ब्रेक नहीं है। तो इसका प्रॉब्लम आईसी से है। आईसी को सबसे पहले हम लोग थोड़ा हीट लगा के हिला देंगे, उसके बाद चेक करेंगे तो होता है या नहीं होता है। नहीं होता है तो आईसी को चेंज करना पड़ेगा। गैस ध्यान से देखिए, इधर दो आईसी है, दोनों आईसी को थोड़ा थोड़ा हिला देना है। ये वाला आईसी और ये वाला आईसी दोनों को थोड़ा पेस्ट लगा के थोड़ा बहुत हिला देना है। कभी कभी लाइन ड्राई हो जाता है तो हीट लगने के कारण वो सही हो जाता है। तो सबसे पहले चेंज नहीं करना है, सबसे पहले हिला देना है। आईसी को मैं हिला दिया। अभी थोड़ा टाइम ठंडा होने देते हैं, उसके बाद चेक करेंगे। गैस मैं इसको चेक किया, चेक करने के बाद भी ये काम नहीं हुआ। अभी आईसी को चेंज करेंगे। मैं वीडियो नहीं दिया, इसका कारण वीडियो बहुत लंबा हो रहा है, इसके लिए।
गैस आईसी जो है मैं ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद अभी थोड़ा डिसोल्डर करूँगा। डिसोल्डर करने के बाद मेरे पास एक दूसरा फ़ोन से एक आईसी रिमूव किया हुआ है, उस आईसी को मैं लगा के चेक करूँगा। उसके बाद देखते हैं ये प्रॉब्लम सॉल्व होता है या नहीं। वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखते रहिए। तो गाइस इसका जो आईसी है मैं ये आईसी को लगा रहा हूँ अभी। ये आईसी को लगाने के बाद अभी चेक करेंगे। तो गाइस मैं आप लोगों को दिखाया ये वाला जो आईसी है, ऑडियो आईसी हमने चेंज किया। चेंज करने के बाद इसमें चेक करेंगे, फिर भी साउंड नहीं आ रहा है। लेकिन ये वाला जो जैक है इसको खोल देने से साउंड हो रहा है। इसका मतलब ये वाला जो जैक है इधर नीचे का साइड में कुछ गड़बड़ है। तो गैस मेरे पास ये एक अलग फ़ोन का ये मतलब फ्लेक्स है और ये सीसी बोर्ड है, तो मैं इसमें डायरेक्ट लगा के चेक करके देखूँगा। और गाइस आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हो और शेयर भी नहीं करते हो, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत तकलीफ़ होता है। लाइक भी करना चाहिए, शेयर भी करना चाहिए। और ये जो फ़ोन है मेरे पास अभी Realme 5i का, ये बहुत टाइम लगाया था ठीक होने। देखिए गाइस इसमें बराबर साउंड आ रहा है। इसका मतलब इसका आईसी भी ख़राब था, इसका जो फ्लेक्स है ये भी ख़राब था। तो वीडियो को अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए बस इतना ही।